भाई नोएडा सेक्टर 132 में अपना जो ये काम चल रहा है, इसका भी स्ट्रक्चर अब पूरा होने को है। अब अगली वीडियो इसके कंप्लीट स्ट्रक्चर पर बनाएंगे। जब तक जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ, और इस तरह की वीडियो के लिए हमें चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और काम बताने के लिए, इस तरह के काम करवाने के लिए आप हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर प्रोफाइल पर मिल जाएगा।